बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं मटन सूप की रेसिपी बना रही हूँ जो नज़ला ज़ुकाम और गले की जो ख़राश हो जाती है बदलते मौसम में, उसमें बहुत रिलीफ देता है और एनर्जी भी मिलती है बॉडी को। चलो आज की रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ मैंने दरमियाने साइज़ की एक प्याज ले ली है और इसको भी मैं आधा लूँगी क्योंकि मैंने शोरबा नहीं बनाना है, बस थोड़ी सी थिकनेस लानी है शोरबा सूप में। और 1 इंच का टुकड़ा ले लिया है मैंने अदरक का, 2 लहसुन के जोए लिए हैं और इसको मैंने कूट लूँगी, फ्रेश डालूँगी। और यहाँ पे एक मैंने फ्रोज़न टमाटर लिया था और इसके मैंने छिलके को उतार दिया है। आप लोग अगर फ्रेश यूज़ करना चाहें फ्रेश यूज़ कर लीजिएगा, मगर इसके छिलके ज़रूर उतार लीजिएगा। और मैंने आधी प्याज ही ली है, काफ़ी है ये। वैसे भी प्याज बहुत महंगी हो चुकी है तो प्याज मैं कम ही डालती हूँ। और यहाँ पे मैंने अदरक लहसुन लिए और इसको मैं हावन दस्ते में कूट लूँगी। कोशिश करें कि फ्रेश ही यूज़ किया करें अदरक लहसुन, तो खाने का टेस्ट अच्छा होता है। यहाँ पे मैंने 300 ग्राम मटन लिया है, इसको वॉश कर लिया है और इसमें हड्डी और गोश्त दोनों शामिल हैं। और अदरक लहसुन जो मैंने पीसा था, प्याज और टमाटर जो डाली थी, और इसको अब पतीली में रख के जो है मैंने उसको अच्छी तरह भूना है ताकि इसकी जो स्मेल होती है वो चली जाए, क्योंकि अक्सर लोग कंप्लेन करते हैं कि मटन में स्मेल आती है। यहाँ पे मैंने नमक डाला है, आधी चमची हल्दी है, आधी चमची कुटी मिर्च है, आधी चमची कुटा धनिया है और थोड़ा सा अजीबोमोटो है, आप चिकन पाउडर भी डाल सकते हैं। और यहाँ पर गोश्त भुनने के बाद मैंने यहाँ पे गर्म पानी 1 लीटर डाला है, इसको फिर अच्छी तरह चला दिया है और 1 से 2 घंटा लगेगा इसको पकने में। इसका फ्लेवर डेवलप भी हो जाएगा और गोश्त भी गल जाएगा। इसको दरमियानी आंच पे पकाइएगा। इसको कवर करने के बाद आंच को दरमियाना कर दीजिएगा। और सूप यहाँ पे तैयार हो चुका है, इसको मैंने ड्रेन कर लिया है और इसकी गोश्त अलग कर लिया है और इसकी जो मसाला है उसको मैंने डिस्कार्ड कर दिया है। और यहाँ पे मैंने पेपर क्रशर से इसमें काली मिर्च डाला है। अगर आपके पास नहीं है तो आप वैसे ही डाल लीजिएगा काली मिर्च, मगर वो फ्रेश होनी चाहिए। और यहाँ मैंने 1 चमची देसी घी ली है, उसमें दालचीनी का 1 टुकड़ा, 1 तेज़पात और 2-3 लौंगे ली हैं। ये मैंने बघार में डालना है, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा और खुशबू बहुत आएगी। बस यहाँ पे सूप तैयार हो चुका है और मैंने इसमें थोड़ा धनिया डाल दिया है और इसको चला लिया है और एक बॉल में निकाल लिया है। इसको गर्म ही इसको सर्व करते हैं, बस ये मैंने बॉल में निकाल दिया और इसको गरम गरम पी लें। और आज की आपको रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।